समस्तीपुर जिला से इस वक्त की बड़ी खबर। एक बैलगाड़ी ट्रेन से टकरा गई है। इस हादसे में 5 लोगों की मौत, हादसे में 2 लोग गंभीर रूप से घायल। यह घटना समस्तीपुर जिले के हसनपुर के शंकरपुरा गुमटी के पास की बताई जा रही है। घटना के बारे में बताया जा रहा है कि बैलगाड़ी सवार 7 लोग रेलवे ट्रैक पार कर रहे थे। इसी दौरान ट्रेन आ गई, जिससे यह हादसा हो गया। किसी को भागने का मौका तक नहीं मिल पाया। बताया जा रहा है कि गुमटी को बंद नहीं किया गया था, जिसके कारण यह हादसा हुआ है। गंभीर रूप से 2 घायल को हसनपुर पीएचसी में इलाज के लिए भर्ती कराया गया है। घटनास्थल पर पुलिस पदाधिकारी और रेलवे के अधिकारी पहुंच गए हैं। अभी तक मृतकों की पहचान नहीं हो पाई है।